શ્રાવણ માસ હિન્દુ ધર્મમાં પવિત્ર માસ માનવામાં આવે છે શ્રાવણ માસમાં દાન ધર્મનું અનેરું મહત્વ રહેલું છે એ જ રીતે ભક્તિભાવ પણ શ્રાવણ માસમાં ખૂબ જ મહત્વ રહેલું છે અને તેનું ફળ પણ ખૂબ જ સુંદર હોય છે આવો જાણીએ આજે મોગલ ન્યૂઝ મોરબીમાં આવા જ એક મહત્વના સ્થાન વિશે સુરેન્દ્રનગરથી પાટણી દસાડાની બાજુમાં આવેલું છે પાનવા ગામ આ ગામ તીર્થકર જૈન મુનિનો એક હજાર આઠ મંદિરના દર્શન પૂરા દેશમાં ક્યાંય ના જોવા મળે એવું મહત્વનું જીવનની ધન્યતા અનુભવાય તેવું સ્થળ શંખેશ્વર નજીકથી પણ જવાય ચાલો આપણે દર્શન કરવા જઈએ પાશ્વનાથ જય જીનેન્દ્ર સૌ ભાઈઓ અને બહેનોને આવો જોઈએ આ મહત્વના સ્થળ વિશે માહિતી રિપોર્ટર સંજય નિર્દેશરિયા અને ખોડાભાઈ પાંચિયા સાથે

और अन्य परंपरा में यह सर्वप्रथम मंदिर बना है इस मंदिर के अंदर एक हजार आठ पारसनाथ भगवान की दिव्य और अर्बुद रत्नमयी मूर्तियों का यहाँ पर विराजमान किया गया 31 जनवरी 2024 के दिन चालीस हजार जन मेदिनी के बीच के अंदर इसकी प्राण प्रतिष्ठा संपन्न हुई इस मंदिर के अंदर एक हज़ार पैंतीस ध्वजा का धजा चढ़ाई जाती है और उन्नीस जनवरी 2025 के दिन यहां पर एक हज़ार पैंतीस चढ़ाने का एक मंगलमयी कार्यक्रम यहां होने जा रहा है ये यह, यह मंदिर एक श्री यंत्र पर हमने निर्माण करवाया और श्री यंत्र पे जो न, मंदिरों का निर्माण होता है उसमें सुख समृद्धि शांति और सलामती प्राप्त होती है और आने वाले जितने भी भक्त है यहाँ पर पूजा अर्चना और भक्ति करते हैं तो उनकी मनोकामनाओं पूर्ण होती इस मंदिर के अंदर हमारे नागेश्वर पासनाथ भगवान मूल नायक है और उनका अद्भुत प्रभाव है और आज हजारों लोग यहाँ पर पूजा करने के लिए प्रभु की भक्ति करने के लिए और दर्शनार्थी आ रहे हैं रात्रि के समय इस मंदिर के अंदर एक अलौकिक लाइट यहाँ पर चलती है और उस लाइटों का प्रभाव इतना होता है कि वहाँ पर आने वाले यात्रालु मंत्रमुग्ध हो जाते हैं और अपने आप प्रभु की भक्ति में खो जाते हैं रात्रि में आठ बजे यहाँ भक्ति होती है संगीतमय भक्ति होती है संघ का नाद होता है और यहाँ सौ दो लोग रोज़ आरती के अंदर उपस्थित रहते हैं जैन के अलावा अजैन समाज के लोग भी इस मंदिर के अंदर दर्शनार्थी आते हैं और हजारों लोग यहाँ प्रतिदिन आ रहे हैं और यहाँ पर भोजनशाला की व्यवस्था भी है और साथ साथ के अंदर यहाँ रहने की रूम की ऐसी रूम की व्यवस्था भी है और इसका निर्माण कार्य अभी चल रहा है और आने वाले समय के अंदर भारत के अंदर ये एक दिव्य भव्य अलौकिक और अद्भुत मंदिर के नाम से पहचाना जाएगा यहाँ विदेशों से भी अभी लंदन से आए थे अमेरिका से आए थे साउथ अफ्रीका से आए थे बिहार से आए थे उत्तर प्रदेश से आए थे पंजाब हरियाणा राजस्थान मध्य प्रदेश गुजरात महाराष्ट्र कर्नाटक आंध्रा तमिलनाडु केरला और यहाँ उड़ीसा तक के लोग यहाँ पर दर्शना रोज आ रहे हैं जा रहे हैं और यहाँ पर पूजा भक्ति करके अपने जीवन को धन्य और पावन बना रहे हैं और यहाँ पर साधु साध्वी आठ महीने में विचरण करते हुए यहाँ पधारते हैं और यहाँ साधु साध्वी का बियावच दो से लगातार चल रहा है यहाँ पर गौशाला है जिसमें डेढ़ सौ गाय हैं की जा रही है मैं समस्त भारतवासी के लोगों से निवेदन करूँगा कि वो इस स्थान पर आए और दर्शन करके अपने मनवांचित को पाए और अपने जीवन को धन्य बनाए ये तीर्थ जो है पाटन जिला है सुरेंद्र नगर जिला है और सुरेंद्र जिला के अंतर्गत पाटड़ी तालुका है दशाड़ा तालुका है उस तालुका के अंतर्गत पानवा गांव है उस पानवा गांव के हाईवे रोड पर संकेश्वर अहमदाबाद हाईवे रोड पर स्थित संकेश्वर से 15 किलोमीटर किलो तेरह किलोमीटर है और वीरम गांव से 55 किलोमीटर दूर पर स्थित जो है हाईवे पे बना हुआ है आप सभी लोगों से आग्रह है कि इस मंदिर के दर्शन करने अवश्य आइए और अपने जीवन को जीवन को पवित्र और पावन बनाइए और आज जो न्यूज चैनल वाले आए हैं मोरवी से उन्हें मेरी ओर से खूब खूब धन्यवाद और इस मंदिर को ज़्यादा से ज़्यादा तक मंदिर लोगों तक पहुंचे और आपकी टीवी के माध्यम से दर्शन करें और हजारों लोग जो लोग ये मंदिर को देखे वो लोग यहाँ पधारे उनकी यहाँ पर सेवा सुसरा बड़े भावों से की जाती है और आप लोग पधारे उनके लिए आपको खूब खूब धन्यवाद आशीर्वाद मारु नाम तीर्था शाह है हूँ अहमदाबाद જો શંખેશ્વર દર્શન કર્યા પછી આ તીર્થની મુલાકાત ના લઈએ તો આપણે પાગલ કહેવાય કારણ કે આ તીર્થ એવું તીર્થ છે કે બધા જ ભગવાન બધી જ મૂર્તિ બધી અલગ અલગ પથ્થરમાંથી બનેલી કોઈ દિવસ જોઈ ના હોય એકસો આઠ પાર્શ્વનાથના તીર્થના દર્શન તો ઘણા કર્યા પણ એક હજાર આઠ પાર્શ્વનાથના તીર્થના દર્શન કરવા એ તો એક અલગ જ મજા છે અહીંયાના બધા ભગવાન બધી દેરીના ભગવાનના કલર એની આ એના બધી કોતરણી બધું અલગ અલગ છે જોવાની આનંદ જ જોવાની એવો આનંદ આવે કે ક્યારે જોયું જ ના હોય એવું તીર્થ છે અહીંયા શંખેશ્વરથી તેર કિલોમીટર દૂર પાનવા મુકામે આ તીર્થ આવેલું છે જો શંખેશ્વર જઈએ તો આ તીર્થે આવું તો જ જરૂરી જ છે અમદાવાદથી શંખેશ્વરના રસ્તામાં જ આ તીર્થ પડે છે આથી કોઈ સમયની ટેન્શન પણ નહીં થાય વચ્ચે